यार, कभी सोचा है कि छींक भी स्पीड डेमन हो सकती है? अपने हैट संभाल के रखो। क्या पता था कि छींकते वक्त आंखें खुली रखना नामुमकिन है? हाँ जी, बिल्कुल नामुमकिन। और सुनो तो, छींकते वक्त तो 100 मील प्रति घंटे से भी तेज निकलती है। वो तो चीते से भी तेज है, जो कैफीन के नशे में हो। तो अगली बार छींक आए तो सीट बेल्ट लगा लेना। पता नहीं था ना कि छींक इतनी जबरदस्त हो सकती है। चलो यारों, आज के लिए बस इतना ही मजेदार फैक्ट। मुस्कुराते रहो और जिज्ञासु बने रहो। अगले फैक्ट में मिलते हैं। उस साथ